एक मजबूत इम्यून सिस्टम न केवल साधारण सर्दी जुकाम और इन्फेक्शन बल्कि बहुत सी गंभीर बीमारियों से भी आपकी रक्षा कर सकता है। लेकिन बदलते लाइफस्टाइल, तनाव और गलत खानपान के चलते आजकल कमजोर इम्यूनिटी एक आम समस्या बन गई है, जिससे हमारा शरीर छोटी छोटी बीमारियों के प्रति भी असुरक्षित हो जाता है। रेनेटस वेलनेस प्रस्तुत करते हैं 18 शक्तिशाली प्राकृतिक औषधियों से निर्मित, जो कि विश्वसनीय जर्नल्स के अनुसार विकसित किया गया है। रेनेटस कढ़ायु ये एक साइंटिफिकली फॉर्मुलेटेड न्यूट्रास्यूटिकल है, जो आपके डेली इम्यूनिटी सपोर्ट के लिए एक कंप्लीट सोल्यूशन है। इसमें शामिल है अश्वगंधा, हल्दी, दालचीनी, आंवला, ग्रीन टी, काली मिर्च, अदरक, शंखपुष्पी, धनिया, लौंग, जायफल, मुलेठी, तुलसी, अदुलसा, एक्नेशिया एक्सट्रैक्ट, ब्राह्मी, विटामिन सी, हिंग और जेंथॉन। इन सभी का मिश्रण आपके शरीर के इम्यून फंक्शन, श्वसन स्वास्थ्य और एनर्जी को नेचुरली एनहांस करने में बेहद प्रभावी है। कढ़ाइयों में विटामिन्स, मिनरल्स और एंटीऑक्सीडेंट्स का अनोखा ब्लेंड है, जो हर दिन आपके इम्यून सिस्टम को बूस्ट करने और आपके शरीर को संपूर्ण पोषण देने में सहायक है। इसमें शामिल अश्वगंधा, तुलसी और गिलोय जैसे आयुर्वेदिक इंग्रेडिएंट्स आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने और फ्लू जैसी सीजनल बीमारियों से बचाव में सहायक हैं। कढ़ाइयों में मौजूद एंटी इंफ्लेमेटरी जड़ी बूटियां पूरे शरीर में सूजन को कम करने में सहायक हैं, जिससे क्रॉनिक बीमारियों से बचाव और समग्र सेहत में सुधार हो सकता है। इसके खास इंग्रेडिएंट्स जैसे मुलेठी और तुलसी श्वसन स्वास्थ्य को मजबूत बनाने में मदद करते हैं और गले में खराश व कंजेशन से राहत देने में सहायक हैं, जिससे सर्दी जुकाम में आपको आराम महसूस होता है। जबकि अश्वगंधा, अदरक, ब्राह्मी, दालचीनी और अन्य हर्ब्स में एडेप्टोजेनिक गुण होते हैं, जो आपके शरीर के तनाव रिस्पॉन्स को बेहतर बनाने में मदद करते हैं, जिससे मानसिक स्वास्थ्य में सुधार होता है। कढ़ायु पूरी तरह से 100% केमिकल फ्री होने के साथ GLP लैब टेस्टेड, US FDA अप्रूव्ड तथा वैज्ञानिक रूप से प्रमाणित है, जिसका शोध पत्र अंतरराष्ट्रीय जर्नल में भी पब्लिश है। कढ़ायु का आयुर्वेदिक फॉर्मूला आपके पाचन तंत्र को भी सपोर्ट करता है, जिससे आपका शरीर न्यूट्रिएंट्स को अच्छे से अवशोषित करता है और उन पोषक तत्वों का पूरा फायदा आपको मिल पाता है। बस 200 ml गुनगुने पानी में एक सैशे कढ़ायु मिलाएं और दिन में 1 या 2 बार पिएं। तो अब अपनी हेल्थ और इम्यूनिटी को नेचुरली बूस्ट करें हर रोज रेनेटस कढ़ायु के साथ और पाएं एक मजबूत, संतुलित और सुरक्षित शरीर। रेनेटस कढ़ायु, बूस्ट योर इम्यूनिटी नेचुरली।